हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप सभी ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बताऊँ कि आपके जो मोबाइल में है नोटिफिकेशन में इसमें आपको साउंड क्यों नहीं सुनाई देती है एंड वाइब्रेशन साउंड आती है। तो इसके लिए आपको कुछ सेटिंग करना है। तो वीडियो में बने रहिए मेरे साथ में, और मैं हूँ तौफीक, आप देखो टेक हिंदी। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर वीडियो ज़रूर लाइक कर जाए क्योंकि मैं आपके लिए से रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ एंड शो। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में जाना है आपको नोटिफिकेशन में। तो यहाँ पर मैं नोटिफिकेशन चेक कर लेता हूँ। नोटिफिकेशन, ये हमारा नोटिफिकेशन है। देखिए यहाँ पर आपको जितना आप एप्लीकेशन को नोटिफिकेशन के अलाउ करना है यहाँ पर अलाउ कर देना है। मैंने अलाउ करके रख दिया हूँ। और यहाँ पर फोल्डिंग में भी आपको अलाउ करना है। उसके बाद में ये पूरा सेटअप करने के बाद में आपको साउंड में आना है। और साउंड में आपको आने के बाद में देखिए यहाँ पर आपको एसएमएस का दिख जाएगा। तो यहाँ पर वाइब्रेशन छोड़ के नीचे आपको देखना है एडिशनल सेटिंग में आपका जो टॉप साउंड है ये ऑन लेना चाहिए। टॉप साउंड मतलब ये जो ऑन है। और यहाँ पर देखिए अभी हम जाते हैं अपने नोटिफिकेशन साउंड पे। तो यहाँ से आपको जाना है और साउंड आपको जो चाहिए वो आपको देखने को मिल जाएगा आपके फाइल में एंड फाइल मैनेजर में। आपको सब देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में आप चाहे तो व्हाट्सएप के लिए अलग सेटिंग कर सकते हो नोटिफिकेशन के लिए। और यहाँ पर ये सबसे बड़ी बात है कि भी मेरा जो नोटिफिकेशन है कुछ इस तरह से आ रहा है। और अगर मैं चेंज करना चाहूँ फ़िलहाल तो देखिए मैं बता दूँ, अगर एंड्रॉयड में करूँ तो यहाँ पर फिर से आपको नोटिफिकेशन पे आना है। और ये देखिए नोटिफिकेशन, उसके बाद में ये कुछ एंड्रॉयड का इस तरह से आने लग गया। MIUI का कुछ इस तरह से है और एंड्रॉयड का कुछ इस तरह से। तो फ़िलहाल जो अभी जो मेरा जो वर्जन चल रहा है इसके लिए मैं एंड्रॉयड ही सही रखा हूँ फ़िलहाल। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें जो है नोटिफिकेशन के लिए आपको सेटिंग करना पड़ता है। एंड यहाँ पर सबसे बड़ा इशू था तो यही था। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आएगा। लाइक और शेयर ज़रूर कर दें क्योंकि यार बहुत ही मज़ेदार वीडियो बनाता हूँ। तो प्लीज़ यार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे रिलेटेड वीडियोज़ लाता था। सो ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड ओके बाय बाय फ्रेंड्स। अब मिलेंगे अपने नए वीडियो में।